भाइयों, अगर आप कंप्यूटर बनवाने जा रहे हो मार्केट में या ऑफलाइन मार्केट से खरीदने की सोच रहे हो, तो भाई आपके साथ कुछ भी स्कैम हो सकता है। अगर आपको इस स्कैम से बचना है ना, तो आपको क्या करना है भाई, चैनल को पहले तो सब्सक्राइब कर दो मेरे भाइयों, कि चैनल को सब्सक्राइब बहुत कम लोग करते हैं, वीडियो पूरी देख लेते हैं। तो यार मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं एक वीडियो लाया हूँ जिसके अंदर मैंने पूरा कवर किया गया है कि अगर आप मान लो कि आप ऑफलाइन मार्केट में पीसी बनाने जाते हो या किसी फ्रेंड के पास किसी शॉप पर बनाने जाते हो, तो आपके साथ क्या क्या स्कैम हो सकता है। उस स्कैम से बचने के लिए बस मैंने आपको सारे पॉइंट बता दिए, आपको बस वो पॉइंट फॉलो करने हैं और स्कैम से बचिए। तो आपका धन्यवाद है भाई लोग।